आपकी खांसी के लिए पेश है कफ रिलीफ बाय तबीयत के टोटके। सबसे पहले एक फेशियल स्टीमर लें। आधा कप पानी लें और मशीन में डाल दें। फिर डालें 2 से 3 लौंग, 3 से 4 तुलसी के पत्ते और 2 से 3 कतरे पेपरमिंट ऑयल। अब मशीन को बंद कर दें और 3 से 5 मिनट पानी गर्म होने का इंतज़ार करें। खांसी का शानदार तोड़ तैयार है। रोज़ सुबह 5 से 10 मिनट स्टीम करें और अपना ख्याल रखें।